अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। परी फैशन में आप वेलकम है। आज है ना पूरे न्यू साड़ीज़ बताने वाला हूँ जरकन स्टोन में, ऑर्गेन्जा साड़ीज़ में। पूरा ऑर्गेन्जा ही रहेंगे आज, पूरा हेवी जरकन में। चलिए अबे पूरी बड़ी बॉर्डर में है, जरकन स्टोन में पूरी। ये देख रहे हैं ना, फुल बूटी वर्क में रहती है साड़ी। इसके कलर्स है ना, आपको है ना 4 कलर मिलते हैं आपको। ये वाला देख रहे हैं ना, ये देखो 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये वाला 5 कलर है इसमें। देख रहे हैं ना, ये 5 कलर, 5 के 5 इंग्लिश कलर है। जरकन स्टोन पे है, ये पूरा हेवी जरकन स्टोन पे है। इसका रेट क्या रहेगा भाई? इसका रेट फाइनल भाई 2200 रुपए में आएंगे। 2200 माशाल्लाह। हेवी बॉर्डर देख रहे हैं ना आप, कैसी है बॉर्डर। जरकन स्टोन पे व्हाइट एंड गोल्डन जरकन स्टोन पे है, एकदम बारीक काम में, पूरा ऑल ओवर है साड़ी जी। ये देखो नेक्स्ट वैरायटी आ रही है। ये देखो, ये भी ऑर्गेन्जा में वेलवेट बॉर्डर है, वेलवेट ब्लाउज है। ये देख रहे हैं ना, ये वाली देखो फुल बूटा वर्क रहता है इस पे, फुल बूटा वर्क। इसका ब्लाउज है ना वेलवेट ब्लाउज आता है। ये देखिए पूरा वर्क में है ना, ये वेलवेट ब्लाउज पूरा मेरियो में भी काम आ रहा ना बड़े भाई। ये हाँ, पूरा हेवी वर्क में रहता है। हाँ माशाल्लाह, इसका ब्लाउज भी बेहतरीन है। बैक साइड नेक है और हैंड्स पे बॉर्डर है, पूरा जरकन स्टोन में। ये वाली क्या बात है ना, इसमें 4 कलर मिलते हैं। इसमें भी 4 कलर आए 4 कलर इंग्लिश कलर, पूरे लाइट कलर। ये देखिए कलर्स, ये 1, 2, ये 3, पूरे रेडियम शेड है कलर्स। रेडियम शेड आता पूरा माशाल्लाह। देखिए कैसे कलर है, पूरे प्यारे कलर्स है। जरकन स्टोन मखमल बॉर्डर पे है ये। इसका रेट क्या रहेगा भैया? इसका 2300 रुपये रहेगा भैया। 2300 रुपये। इतना हेवी वर्क पे है, इतना हेवी वर्क देख रहे हैं ना आप। 2300 रुपये में मेरी माशाल्लाह। आपको एकदम पल्स भी आ रही है आपको टचिंग में। बूटा भी देख रहे हैं ना माशाल्लाह, खूबसूरत है मीनाकारी में। ये देखिए थर्ड वैरायटी आ रही है आपको। ये जरकन पल्लो में रहेगा। ये ऑर्गेन्जा, प्योर ऑर्गेन्जा में रहेगा, जरकन पल्लो में रहेगा। इसमें भी आपको है ना पूरा बारीक जरकन स्टोर रहेगा नवीद भाई इसमें। माशाल्लाह देख रहे हैं ना, ये पूरा पल्लो नजीक से देखिए आप, पूरा ये जरकन में रहेगा, पूरा जरकन स्टोन पे बारीक जॉल में है माशाल्लाह। इसके ही कलर्स है ना, आपको 4 कलर मिलेंगे जी। ये देखिए वाला सेकेंड, हाँ क्या कलर है? ये 4, ये पूरे है ना डस्ट चार्ट रहता है। ये पूरा लाइट कलर का चार्ट रहेगा, पूरा ऑल ओवर रिंग ऑल ओवर वर्क रहेगा पूरा। इसका रेट क्या रहेगा भैया? ये ओनली आपको है ना 2500 रुपये में आएंगे लास्ट। कितने? 2500 में 2500 माशाल्लाह। रेट्स बहुत कम से कम है, देख रहे हैं ना। बस ये वीडियो के लिए रेट है माशाल्लाह। आप ये देखिए। नेक्स्ट क्या है भैया? आपको और एक कारा देखो भैया वाला, एकदम ओरिजिनल साड़ी है ये वाली, पर है ना ये एकदम बारीक जॉल में लाई हुई है ये साड़ी। जी जी, पूरा बारीक झरकन, बारीक जॉल में आया हुआ है साड़ी। हाँ क्या जॉल है जी। ये वेलवेट बॉर्डर में पूरा देख रहे हैं ना, मरून कलर का बॉर्डर आ रहा है आपको। पूरा पिंक साड़ी है पूरी माशाल्लाह। ये देख रहे हैं ना, इसमें भी 4 ऑल कलर ओवर है। कलर्स बताओ भैया। इसके कलर्स देखिए, ये ग्रे कलर है, हाँ ये स्काई ब्लू कलर, ये मैरून कलर। ये क्या 4 के मिट्टी 4 कलर हैं पूरे? माशाल्लाह, पूरे इंग्लिश कलर्स जी हो। पूरा। इसका रेट क्या रहेगा भैया? 2500। इसका भी 2500। ये भी 2500। 2500 सही है ना भैया रेटा? तो ये सही, एकदम सही रेटा है। हाँ बस पूरा वर्क भी पूरा जरकन स्टोन पे है, देख रहे ना। कम से कम रेट है, देखिए भैया 2500 रुपए में बोल रहे भाई। 2500 रुपए का है, देख रहे ना। ये और एक देखो भाई, ये वाली है ना डार्क शेड में है, ये भी ऑर्गेन्जा में है माशाल्लाह। ये भी एक नई बेहतरीन साड़ी है, पूरा है ना सिल्वर कलर इसमें रहेंगे, सिल्वर वर्क में रहेंगे पूरा जी हो। पूरा मीनाकारी आ रहा बॉर्डर में आपको, बूटे में जरकन स्टोन पे है, एकदम डार्क कलर चार्ट है पूरा। नवीद भाई इसके कलर्स है ना 6 कलर है। ये पूरे है ना, पूरे माशाल्लाह कलर। हाँ रेडियम शेड है पूरे रेडियम इंशाल्लाह। ऐसे कलर से सामने से देखेंगे ना और अच्छे देखेंगे ये कलर्स। ये देख रहे ना, पूरा डिफरेंट। शादी में वली में पहनने की साड़ियाँ हैं ये, जी जी, एकदम नई साड़ी से। इसका रेट क्या रहेगा भैया? ये आपको है ना 2500 में आएंगी। ये भी 2500। अरे क्या बोल रहे हैं मुस्लिम भाई, क्या बोल रहे हैं? चलने वाला है आज। हाँ 2500, सिर्फ 2500 रुपए। देख रहे ना व्यूअर्स, कैसी है साड़ी पूरे माशाल्लाह, डिफरेंट है पूरी साड़ी। इसमें मीना वर्क है, बारीक जरकन स्टोन है। जी जी अपन है ना, ये मार्केट में बहुत रेट है भाई, 3000 4000 बहुत रेट है। जी जी, एकदम अपन कम से कम वीडियो के लिए डाल रहे सो है। ये देखिए आप, ये बड़ी बॉर्डर में आएंगे नवीद भाई जी। ये बहुत चल रही है अभी ये साड़ी। ये देख रहे ना, इसमें लाइट कलर्स भी है, डार्क कलर भी है। क्या है पूरा वर्क, ये पूरा बारीक जरकन स्टोन पे है, पूरा जरकन स्टोन पे पूरा ऑल ओवर आ रहा है। पूरा रमजान यही चलने वाला है, ऑर्गेन्जा चलने वाला है। सूट रन दो, साड़ी रन दो, जो भी रन दो, पूरा ऑर्गेन्जा में चलने वाला है। इसके कलर्स क्या है भैया? इसके कलर्स देखिए आप, इसके कलर्स है ना, ये देखो ब्लू है, पर्पल है, ये रानी पिंक है, ये डार्क शेड हो गया नवीद भाई जी। इसमें है ना लाइट शेड भी है। ये देखिए आप, लाइट शेड का भी माशाल्लाह बहुत बेहतरीन कलर है। ये देखिए इसमें कितने कलर हैं? 8 कलर हैं टोटल। इसमें है ना टोटल पूरे 8 कलर से, हाँ। 8 से 9 कलर मिलेंगे नवीद भाई। जी जी, पूरे अपने पास ये पूरा देख रहे हैं ना, नए नए हाँ, साड़ी क्या कलर है जी? कलेक्शन है। गोल्डन कलर है, देखिए गोल्डन, पॉन्ड्स पिंक, इंशाल्लाह
ये लाइट ग्रे कलर है, ये देख रहे हैं दीजिए। ना, पूरे डिफरेंट कलर से पूरे मरून कलर। इसका रेट क्या रहेगा बॉस? इसका रेट रहेगा 27 रहेंगे, ओनली 27। 27 ये साड़ी। ये साड़ी क्या साड़ी है जी, डार्क में भी है और एक बता दूं और आपको, लाइट में भी बताता है, हूँ। लाइट डार्क में भी है। लाइट में ही बहुत हाँ। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन दिखती है ये लाइट में देख रहे हैं ना, मोहसिन में ठहर के बता रहे आपको साड़ी दिखना बोल के। ये देखिए पूरा ऑल ओवर रहेगा माशाल्लाह, अच्छी साड़ी है। इसका देखिए प्राइस आपको 2700 करते देखिए व्यूअर्स इंशाल्लाह। देखिए और एक भी डिजाइन बता रहे हैं माशाल्लाह आपको, ये पूरी जितनी भी वैरायटी दिखाए ना बहुत कम से कम रेट में है। ये देखिए नाविद भाई, लास्ट वैरायटी है ये अपने पास, ये पूरी बारीक झरकन बारीक वर्क में है इंशाल्लाह। ये मोतबर साड़ी रहेंगी, मोतबर डिजाइन रहेगा, ये स्पेशली लोगों के लिए रहेगा। ये इसका ब्लाउज भी हेवी रहेगा नाविद भाई। जी जी, ये देख रहे हैं ना आप, सामने से लो एक बार इंशाल्लाह वीडियो, पूरा बारीक झरकन पे रहेंगी ये साड़ी, पूरा जरकन स्टोन, पूरा बूटा, डार्क कलर शेड में रहेगा ये। क्या है जी ये कपड़ा क्या रहेगा भैया? ये ऑर्गेन्जा कपड़ा है भैया, ऑर्गेन्जा, प्योर ऑर्गेन्जा में है। जिमीचू ऑर्गेन्जा, ये पूरा इसी चल रहा कपड़ा, जिमीचू भी बोल सकते हैं इसको। पूरा बनारसी वर्क पे है ना ये? हाँ बनारसी वर्क रहेगा ना भाई। इसके कलर भी माशाल्लाह बहुत अच्छे कलर से, ये देख रहे हैं ना, शादी जी, वलीमे जी। के लिए पहन सकते रानी हैं। कलर है, फोन में तो रेड कलर दिख रहा, रानी कलर है, ये मेहंदी कलर है, ये पर्पल है, ये पर्पल कलर है, ये देखो ये ब्लू है, ये देखिए डिफरेंट रेडियम शेड है, आपको कलर डिफरेंट दिख रहे हैं आपको फोन एलिफेंट में। ग्रे, ये भी माशाल्लाह हाँ, बहुत दिख रहे हैं ना? साड़ी से पूरे एकदम देखिए हर कलर में, हर चीज में खूबसूरती है। ये आपको नीचे का कंजाली ग्रीन है, देखिए कलर्स तो माशाल्लाह इसमें 6 कलर्स मिलेंगे। इसका रेट क्या रहेगा मोहसिन भाई? इसका रेट रहेगा नाविद भाई ओनली 3000 में आएंगे ये साड़ी। 3000 में? 4000 में ये बिक रही माशाल्लाह। 3000 रुपए में आपको इंशाल्लाह दे दूंगा इंशाल्लाह। देख रहे हैं ना व्यूअर्स? इंशाल्लाह आप जल्द से जल्द हमारी दुकान को विजिट करिए, इंशाल्लाह बुकिंग भी दे सकते हैं आप, ये नंबर पे बुकिंग भी दे सकते हैं इंशाल्लाह।